ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨੀਅਤ ਦੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਥਾਰ ਆਪਣੀ ਨਹਿਰ 'ਚ ਸੁੱਟਤੀ। ਕਾਹਦੇ ਲਈ? ਕਿਉਂਕਿ 9 ਤਰੀਕ ਸੀ। ਉਹ ਬੱਚਾ ਇੰਨਾ ਉਦਾਸ ਹੋਇਆ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਤੀਰੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਸਵਾ ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਲਾਤਾ, ਇੱਕ ਮਰਡਰ ਦਾ ਕੇਸ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਬੇਦੋਸ਼ੇ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਾਨ ਗਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਸਮਾਂ ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ? ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਜਸਟਿਸ ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਤੋਂ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਇੱਕ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਦੁਖੀ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਕਰੇ। ਪਰੰਤੂ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਭੁਲੇਖੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਇੱਕ ਲੀਡਰ ਨੇ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵੀ ਕਹਿ ਤਾ ਵੀ ਯਾਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਹੈ ਕੋਈ ਖਾਸ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹਰੇਕ ਪਿੰਡ 'ਚ ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਆਮ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਲੀ ਵੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਹਵਾ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਪਰੰਤੂ ਮੈਂ ਉਸ ਵੀਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਸ ਗੱਲ ਲਈ ਵੀ ਜੇ ਇਹ ਆਮ ਖਾਸ ਮੌਤ ਹੈ ਤਾਂ ਮੌਤਾਂ ਦਾ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 12,500 ਤਕਰੀਬਨ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਜੇ ਇੱਕ ਸਾਰੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਇਹ ਲੋਕ ਇੱਡੀ ਦੂਰੋਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਧੰਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਇੰਨਾ ਦੂਰ ਦੁਰਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹੁੰਚਦੇ ਆ ਭੁੱਖੇ ਤੇ ਆਏ ਇੱਥੇ, ਤਾਂ ਕੋਈ ਤਾਂ ਕਾਰਨ ਹੋਊਗਾ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਨ ਕਿਤੋਂ ਨਾ ਕਿਤੋਂ ਤਾਂ ਉਦਾਸ ਹੈਗਾ ਨਾ, ਫਿਰ ਹੀ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਕੇ ਇਹ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਆਪਣਾ ਸਮਰਥਨ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਜੇ ਇਹ ਆਮ ਮੌਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਸੀ, 10 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਭੋਗ ਪੈ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟਾਮਾ ਟੱਲਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆਉਂਦਾ, ਪਬਲਿਕ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਆਵਾਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ। ਔਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੀਰੀਅਸ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ ਕਿ ਇੱਕ ਆਮ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਆਈਟੀ ਸੈੱਲ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਦੱਬ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ, ਲੋਕ ਭੁੱਲ ਭੁਲਾ ਜਾਣਗੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਵਾਂਗੇ, ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਉਠਾਉਣਾ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਉਸ ਆਪਦੇ ਪੁੱਤ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਦੋ ਪਾਲੀ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਜਾਣੋ, ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਸੁਨੇਹਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਇਓ ਇੱਕ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਸ ਘਟਨਾ ਦੇ ਲਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਬਕ ਸਿਖਾਵਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਕਾ ਆਊਗਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਧਮਕਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੇਰਾ ਲਗਭਗ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਣਾ ਬੰਦ ਹੈ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗਲੀ ਮਹੱਲੇ ਨਾ ਪਹੁੰਚ ਸਕਾਂ, ਨਾ ਸੁਭਾਵਾਂ ਕਰ ਸਕਾਂ। ਪਰੰਤੂ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਬਾਕੀ, ਮੈਂ ਕੰਪੈਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਫੈਸਲਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਥੋਪਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਤਮਾ ਕਹੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਦਿਲੋ ਦਿਮਾਗ ਕਹੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਗਲਤ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਗਲਤ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਫਤਵਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਲੋਕ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਨੋਰਮਲ ਸਮਝ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਐਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਆ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਮਾਨਸਾ ਜੇਲ੍ਹ ਦਾ ਹਾਲ ਸਭ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ। ਇੱਕ ਸੱਜਣ ਜਿਹੜਾ ਜੇਲ੍ਹ ਕੱਟ ਕੇ ਆਇਆ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਹੱਡ ਬੀਤੀ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਦੱਸੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਬਾਹਰ ਆਈ ਕਿਵੇਂ ਅੰਦਰ ਨਸ਼ਾ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਵੇਂ ਮਾਫੀਆ ਨੇ ਬੈਰਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਰਾਏ 'ਤੇ ਲਿਆ ਹੋਇਆ, ਕਿਵੇਂ 5,000 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 35,000 ਤੱਕ ਇੱਕ ਕੈਦੀ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਵਸੂਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਅਤੇ ਗੱਲਾਂ ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਾਰਦਰਸ਼ਤਾ ਦੀਆਂ, ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦੀਆਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਜੇਲ੍ਹ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਜਦਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੇਲ੍ਹ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲ ਕਿਤੇ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰੋਗੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡਾ, ਇਹ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ ਕਰੋੜਾਂ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚੋਂ ਬੈਠ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਕੀ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੀ ਮਿਲੀ ਭੁਗਤ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ? ਸੰਭਵ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲ? ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ 5 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਲਾਰੈਂਸ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਕਸਟਡੀ 'ਚ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਇੱਕ HD ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਤੀ ਔਰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਚੈਨਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚਲਾ। ਮੈਂ CM ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ 5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ 3 ਵਾਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਿਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ, ਪਰੰਤੂ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ, ਚਲੋ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਮਿਲਣਾ, ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੱਥੇ ਲਾਉਣਾ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇਣ ਵੀ ਆਹ ਕਾਰਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਹ ਗੱਲ ਕਰਦਾ। ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਤਾਂ ਜਾਣਨ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੱਕ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਛੱਡੋ, ਮੇਰੇ 'ਚ 100 ਕਮੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ, ਮੈਂ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਪਰੰਤੂ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਨਤਾ, ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਇਹ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਮੋਸਟ ਵਾਂਟਡ ਅਪਰਾਧੀ, ਇਹ ਸ਼ਰੀਲੀ ਦਾ ਕੈਟੇਗਰੀ ਦਾ ਗੈਂਗਸਟਰ, ਜਿਹਨੂੰ NIA ਸਾਬਤ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਵੀ ਉਹ 5 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਪਲੱਸ ਦੀ ਮਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਬੈਠਾ
इकट्ठी कर रहे हैं और तुसी तां कहिंदे पटवारी रिश्वत पक कर लै करते हैं। ये तुहाडे अंकड़े आ गूगल के उत्ते पए नैट के उत्ते पए ने, जदों मर्जी सर्च करके वेख लो बाई नेम शहरां दे किहड़े बिल्डर चंडीगढ़ दीआं किहड़ीआं क्लबां 50-50 लख रुपए तक उहनूं महीने दा दे रहीआं। ये मैं नहीं कहिंदा, मेरे कोले जिहड़ी जानकारी मिली है मैं गूगल तो सर्च करके ली है और उहदे उत्ते बकायदा लिस्ट पई है NIA दी इनवैसटीगेशन। आ जिहड़ी मैं तुहाडे जेल की गल करदा, मैं अपने कोलों नहीं कहिंदा, सरूगढ़ का व्यक्ति है एफिडेविट लई खड़ा है और जाके सारा कुछ चैक कराने लई तैयार खड़ा है। तो CM साहब तो हुण तां बेनती बंधनगे ना इस गल दे उत्ते भी, हुण तां बंदा सामने खड़ा है, वो तो सच्चा है। यानी साडियां जेलां दा ये हाल है। खुदा ना खासा अपने बच्चे भी उत्थे भग जांदे, कोई जरूरी नहीं सारे गैंगस्टर बन के जाण। अपने 100 मसले हुंदे ने, 100 फौजदारी केस तो अलावा होर भी अपने जमीना दे 20 मसले होंगे, समाजिक लड़ाइया होंगे, दाज दहेज होंगे, कुड़ियां कतरियां दे रौले होंगे, ब्याह शादियां दे मसले होंगे। परंतु उत्थे जाके जिहड़ा आम बंदे नूं जेल कट्टणी किती औखी है, जे बंदा उत्थों दीआं फीसां अदा नहीं करता उहनूं फड़के कुटदे आ, उहदे परचे देंगे धमके देंगे, अंदर किहड़ा उहदी अपील दलील जाणी है कितें। जे बंदा अंदर बीमार हो गया, किड्डा वड्डा भ्रिष्टाचार है। ये साड़िया सरकारां दा, और जिहड़ी मैं तां गल करदा साडे मानयोग मुख्यमंत्री जेल मंत्री जी, साडे सत्कारयोग भगवंत मान जी गृह मंत्री जी ने, और सूबे दे मुख्यमंत्री दा हैगी है। जेकर उहनां दी नक दे हेठ, उहनां दी रहनुमाई दे हेठ एडे वड्डे स्कैंडल जो साडी बाह पड़दी है तामकोट तक इत्थों तक हो रहे ने, तो फिर होर तुसी आपां नूं बहुता बोलण दी की लोड़ पैंदी है। तो मेरे वर्गे दे जवाकां नूं जस्टिस कित्थों मिलूगा। 5 महीने तो इको मंग आए हफ्ते दोहराउणा और दोहराउंदा रहूँगा जब तक उहदा जवाब नहीं देणगे। तो मैं सारे जुडिशरी नाल जुड़े हुए भी मेरे सत्कारयोग जग सरपंच, मेरी गल उहनां तक पहुँच जावे, चाहे मीडिया के जरिए पहुँच जाए, चाहे तुहाडे जरिए पहुँच जाए, भी मैं तुहानूं इह गल दस रही, मैं गलत तां नहीं इस गल दे विच। तुहाडे सामने लॉरेंस की वीडियो आई कि नहीं आई, वो हिंदी चैनलों के उत्ते चली कि नहीं चली, नैशनल चैनलों के उत्ते। परंतु उहदा हक ये बनता सी भी पहला वो तो FIR रजिस्टर होंगी, फिर इनवैसटीगेशन कर लेंगे, इन्होंने पहला सिट बहाती उन्होंने लटकाने के लिए। तो यह एक लॉरेंस की मदद होगी कि नहीं होगी उस तरह। मैं तुहानूं इह गल जचाउणी चाहुंदा, तुहाडे नाल शेयर करनी चाहुंदा भी तुसीं सहमत हो ना इस गल नाल, तुहानूं लगता भी ये मदद नहीं आउंदी। जे सानू मारन वाला दुश्मन इन्ना ताकतवर है, वो किसी जेल के बिच इन्नी सख्त सुरक्षा के अधीन बंद किया होया भी एक HD वीडियो बनाया जाता है, फिर उन नैशनल चैनलों के उत्ते चला जाता है, तो कि वह मेरे सारे गवाहों को भुगतन दे दूगा, जिहड़े आम घर के जवाक है। जब मैं एक 57-58 साल का हो गया, मेरे च इन्नी समर्था हैगी भी मैं ना मुंडिया नाल लड़ दूंगा। मैं साडा जिहड़ा भय दा जिहड़ा जवाब है सरकार ने देना है, असी किन्ने क सुरक्षित हैं। देखो असी तो लड़ांगे, इहदा मतलब इह भी दुश्मन साडा ताकतवर, असी लड़ना छड़ देंगे, असी आखिरी साह तक अपनी जंग नूं बिल्कुल रियाज ते भजा के छड़ांगे। साडा सरकार नाल इस गल दा चैलेंज भी करदे आ, सानूं इहने कमजोर ना समझ ली। आ जिहड़े लोक है ना, ये बहुत वड्डी ताकत है, इन्होंने थोनों पहुँचाया भी थोनों उत्थों तक है, तो ये थोनों लाभ ही देंगे। कर जे तुसी साडियां जायज़ गल्लां ना मन्नियां, जे मैं किते गलत हाँ मेरी गल नूं नकार दिता जा। मेरियां मंगां बड़ियां सिंपल ने, मैं की कहना भी जिहड़े कॉन्सपीरेटर ने, जिहड़े साजिशकर्ता ने, उहनां नूं तुसी जांच दे विच शामिल कर लो। जे तुहाडी जांच दे विचों उह साफ निकलदे आ, पाक निकलदे आ, उहनां नूं बाहर छड्ड दिता जा। इह तां मंग कोई जायज़ नहीं। जे तो मैं कहता भी जिहड़ा बंदा मैं कहता फड़के नूं फाहे ला दिओ, सज़ा दे दिओ, ये तो मेरी गल गलत है। हाँ, कोई गल निकलती है तो जरूर उन्होंने 103 नंबर FIR के शामिल किया जाए, जे नहीं निकलती तो मैनू तुहाडी मेरी सिट के उत्ते रब वर्गा विश्वास है, मैं यकीन करूँगा उस उत्ते भी तुसीं तनदेही दे नाल जिहड़ी जांच कीती है तो वह करवा। यही मंग मेरी बार बार, इस करके मैं समां भी दे रहा। तो इसे मैं जी अच्छी जी 20 तरीक हूँ आनी है, वो तो उम्मीद करता इस गल की भी शायद दोषियों के चार्ज फ्रेम होन, इनवैसटीगेशन है जी उस सिरे लगे, तो जे जे सरकार के पक्ष
बार बार मैं सरकार नूं क्यों कहना है, मेरा कोई पोलिटिकल वंशा नहीं है, मैं सीएम साहब के बराबर कोई इलेक्शन लड़ने वाला नहीं है, भी मैनू तो पोलिटिकल लाहा होंगे जो मैं बदनाम करूँगा, बिल्कुल भी नहीं। मैं ये गल कहना तेरी सरकार नूं चिट्ठी मिली दिल्ली तो सुनेहा मिलिया भी पंजाब के दो व्यक्ति ने जिन्हां नूं थ्रैट बहुत ज़्यादा है, इन्हां दी सुरक्षा की जिम्मेवारी थोड़ी है, परंतु तुसीं कीता की तुसीं सुरक्षा वधाउण की बजाय सुरक्षा घट कर घट भी कर देंगे, सानूं इन्ना कि तुसीं फर्ज निभा देंगे भी बलकौर सिंह तेरे मुंडे नूं वाध गया तगड़ा है, इन्नी गल ही कह देंगे, सुरक्षा भावें जिहड़े दो सी ये भी लै जांदे, असीं पहलां भी आपदा बचा किया सी हुण भी कर लैणे, परंतु सानू कोई इनफॉर्मेशन किसी इंटैलीजेंस के वलों किसी सरकार के आधार सानू दस्या नहीं गया भी थोड़े ते जिहड़ा इन्ना ज़्यादा इंटैलीजेंस की रिपोर्ट है थोड़ा बहुत ज़्यादा खतरा होया पर तुसीं सियाणे बन जाओ बाहर ना निकलो जां थोड़ा आपां डराया जांदा परिवार नहीं दस्या गया, और उहदे बावजूद साढ़े दुश्मनां तक सुनेहा जरूर पहुँचाता, साडी जिहड़ी सिक्योरिटी है उहनूं अनाउंस करके अनाउंस करने वाले जिम्मेवार अफसर है जिहड़े उन्होंने हाले तक जवाब तलब ही नहीं की गई सरकार वल्लों, मैं तां सरकार का नाम बार बार लैना कि सरकार की जिम्मेवारी नहीं सी, जिहड़ी मंत्री बन तो बाद जिस चीज़ की कसम चुकते हैं साडे संविधान के तहत भी मैं सरकारी भेद गुरुत रखूँगा तो उन्हां ही अधिकारां इन्होंने कुचल के रखता मिलिया होया, और सारी जानकारी अनाउंस करके सोशल मीडिया के उत्ते पाती तो जिहदा खमियाजा साढ़े मरगे गरीब बंदे नूं भुगतना पिया जिहदे घर नूं जिंदा लग्गिया उन्हां नूं उत्थे बैठिया नूं सारी जानकारी मुहैया कराती, और उन्होंने इनवैसटीगेशन दे विच इह गल नूं मन्निया भी जदों सानूं पता लग्गिया भी सिद्धू दी सुरक्षा हट गई है तां उन्होंने अपने दो मंडियोल मेरे घर दे आसे पासे दा इह कहिंदे साडी मुस्तैदी बहुत है, 15 दिन उन्होंने मेरे घर के अगे ड्यूटी की, एक ने इधर गड्डी ला ली दूजे ने इधर स्कूल को ला ली, और रेकी वाले बंदे लग छड़ते और ग्रनेडा नाल असले ना फुल गड्डिया साढ़े रावणा भेजे ने किसी नाके ने किसी की कदम कोई पड़ताल नहीं की, कोई इतने दौला भीम का लेके जाता हो ना मिनट गलमे तो फड़ लेंदी पुलिस, तो फिर मैं सरकार को दोष क्यों ना देव, ये बार बार कहें सरकार का तू दबा लाना, फिर मैं 3 बारी थोड़े सामने मिलने वास्ते गया, मैं विधानसभा जाके गल रखी, कोई सानू शौक नहीं सी मियां बीबी उत्थे जाण दा, 56 साल के नेड़े लगे बंदे तो सानू भरोसा दे के तुसीं उत्थों उठाता तुहानू मिलांगे, फिर मानसा आए मैं फिर कोशिश की, मैं SSP साहब नूं बेनती की भी मैनू समां लै दिओ, आप मेरे सवाल ने मैं WhatsApp करते पहले भी इतों अगली गल नहीं करता, पहला मैं CM साहब का सन्मान करूँगा ऐं दा ता जो मेरे इलाके के लोग मैं ये गल ना कह भी सिद्धू का प्यो हरेक जगह झज्जू पा के बह जाता, मुख्यमंत्री आया सी 4 पैसे दे के जाता कोई काम करके जाता, यह आपका पहले रोना रोन लगे ना, मैं इस करके पहले ही आपदे आप गल भी लोगों का डिवेलपमेंट नहीं रोकनी, तेरा दुख हैगा तेन जो समा मिलेगा तो रख दी नहीं चुप कर, मैं उही तरीका वरत्या बड़ी निम्रता दे नाल बड़ी सियाणप दे नाल पहला चिट्ठी लेके दिती भी मैं 2 मिनट लिए बुला दौ, 1 बजे तक मैनू कदे ओह दफ्तर च पवाता कदे मैनू होटल च लिया के बंद करता, जदों CM साहब का जहाज उड़ गया कहिंदे जी साहब चले गए तुसीं खुड़िया साहब नूं मिल सकदे, चलो मैं कहा मेरे तो वह भी सत्कारयोग मंत्री ने मैनू उन्हां नूं बुला दिओ सियाणे इंसान ने, मैं उन्हां कोले अपनी सारी मिथ्या रखी, अज 2 महीने के करीब हो गया मैनू खुड़िया साहब का भी मैं कह दिया कोई वापसी का मैसेज नहीं आया भी आ मेरी गल कैबिनेट तक पहुँची CM साहब तक पहुँची कि नहीं पहुँची, तो फिर मैं होर फिर मेरे को उस तो अलावा बोलन तो बिना फिर रह के जाता मेरे को फिर आही मैं कह फिर हूँ मैं कहता भी मैं आए ऐतवार लाइव हो के सारे लोगों को ये गल कहूँगा कि भाई मैं बार बार आपका दुख लेके सरकार के दर पर जाना मेरी गल नहीं सुन, उदू अगली रहेगी थोड़ी कचहरी जां परमात्मा जां संगत, जे मैं सही हाँ तो मेरी डट के मदद करो, जे मैं गलत हाँ मैं कोई गिला नहीं छड़ दो, जदों थोड़े कोले आउणगे मैं सुनिया भी केजरीवाल साहब अमृतसर आ रहा है ये बड़िया बड़िया रैलियां थोड़े कोले करनगे, थोनू जिथे भी मौका मिलता है कानून के तहत, मैं नहीं चाहता तुसीं कोई शोर शराबा करो थोड़े ते फटके परचा दे देना जिदों उत्ते बस अपने थार आए तो किया है, मेरा मन दुखी होंदा
जो थोड़े ते मेरी वजह का कोई विपता पैंदे मेरा मन थोड़े नूं भी ज्यादा दुखी हुंदा है क्योंकि उस चीज मैं कर भी कुछ नहीं सकता। मैं तुहानूं गलत राय कदी नहीं दूंगा परंतु लीगल तरीके दे नाल आपदे भरा लई मौत का सुनेहा इन्हां सत्ता दे विच दे नशे दे विच गुआचे हुए लीडरां नूं जरूर दस्सिओ। मैं पहला भी कहा इन्होंने हुण चंडीगढ़ दे विच चोणां करवाईआं ने देख लिया भी झूठ का गुस्सा तीजे नंबर ते आए ने एवें जिवें तुसीं जे थोड़ी कृपा हो जाए इन्हां नूं इन्हां दी औकात विखा दिओ। तुसीं गलत फैसले करी जांदे हो तुसीं साडे खून दे नाल ना खेडो। जेलां दे विच नशा नशा बेचदा कौन है? तुसीं लख कमेटियां बना लो ठीक है तुहाडा फर्ज है तुहाडा खून गर्म है। मैं नौजवानां नूं उन्हां नूं हताश नहीं करना चाहुंदा भी तुसीं जिहड़ी कोशिश करदे होणी नहीं होगी जिवें जिवें पब्लिक जागी जाऊगी सब कुछ हो जाऊगा परंतु नशा बेचते कौन है? झाती इत्थे मारे बड़े पावरफुल लोग ने जब तक गैंगस्टर वाद खत्म नहीं होंदा तद तक नशा खत्म नहीं होंदा। वीरो कोई साधारण व्यक्ति नशा नहीं बेचता। तू मैं जे आप चलांगे आपां नूं किलोमीटर नहीं पुलिस लंघ दिंदी एक नाके तो। वो लोग बिकते हैं जिन्होंने साडे सिस्टम नूं खरीदिया होया उन्हां कोल हरेक जानकारी जांदी है फड़न तो पहला उन्हें क्लीयर कर दिता जांदा है। ये साडे लई बड़ी खतरे की घंटी है पर उदास नहीं होना जनता दे अगे संगत दे अगे अज तक कदे कोई ना अड़िया ना कदे कोई अड़े। ये बेनकाम हो जाएंगे सारे जे मैं हुण लोग थोड़े जे जागे है ठंड थोड़ी जी पई है पर यह आरजी है इन्हों पक्की ना समझ लो। जब तक हुण जिहड़ा मुंडा जेल दे सुन मैं मानसा की गल करदा ये जगू का नाम लैंदा भी जिहड़ा बंदा मानसा जेल च चिट्टा बेचदा वह जगू का बंदा है जगह ही वह नाम क्या दस रहे हो तो फिर तुम दसो जो एडे पावरफुल बंदे सारी सप्लाई का ठेका लै रहे हैं फिर आप तू मैं कितों रोक देंगे? तो मैं टाइम काफ़ी लै गया थोड़ा। ये समस्यावां बहुत जटिल ने पर तुहाडियां कोशिशां तुहाडे मूँह के उत्ते ये सवाल क्योंकि इन्हें नहीं सानू सिखाया भी तुम सवाल पूछा करो। हुण तुहाडे कोल जो तुहाडे लीडर आउंदे है उन्होंने ये गल का सवाल जरूर पूछो। आ मीडिया खड़ा है आने वाले दिनों के थोड़े को होर भी इंकशाफ होणगे इन्होंने भाइयों की कोई काफ़ी सर्च है इस मामले के उत्ते तो ये भी तुहानू जानकारी देणगे भी कितों कितों नशा किवें आ रहा। तो आप सारे ने सचेत होना है मेरी तुहाडे चरणां च सारयां दी कोई बेनती है अपने बच्चों नू टाइम दिओ आपदे बच्चों के नाल टाइम स्पेंड करो बैठो इकट्ठे बह के रोटी खाओ उन्हां दी गल सुनो अपनी गल दसो। जदों तुहाडा परिवार के गैप पैंदा तां दुश्मन नाल दी नाल जगह बना जांदा तो अपने जवाकां दे नाल समां बतीत करना बहुत समय की वड्डी लोड़ है क्योंकि कई बार बाप इन्ना आपदे काम च बिजी हुंदा बच्चा स्कूल तो आया कित्थे बहिंदा कित्थे असीं थोड़ा जा कम्युनिकेशन गैप साड़ी फैमिली आ जाता फोन ने थोड़ा जा सानू रूम टू रूम करता जिवें सांझे परिवार पहले चलते से कुछ उदा दी प्रवृत्तियां अपने परिवार च लियाओ। मैं बहुता सियाणा नहीं परंतु जिहड़ी चीज़ मैं हंडाई है उस गल तो मैं भी बहुत कुछ सीखिया तो मैं उम्मीद करदा तुहाडे अगली पीढ़ी की परमात्मा उन्हें समत बख्शे तो इन्हां घनौणियां जिहड़ियां साडे अलामत आसे पासे साडे आईआं ने उन्हां तों परमात्मा सानू बचा के रखे। फिर भी कोई भावुक होया कई बार कोई शब्द किसी की शान के खिलाफ बोलिया गया हो तो हाथ जोड़ के सारी संगत तो माफी मांगदा। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतह। की तुसी परेशान हो आज ही संपर्क करो गुरु मस्तान जी पता पंजाब 9876 57686 मोड़ी वशीकरण करवाओ मन चाहा प्यार पाओ। परेशानी जी में पति पत्नी जी झगड़ा सौतन दुश्मन तो छुटकारा प्यार च धोखा होया प्यार वापस पौना कर्जा मुक्ति तलाक केस विदेश यात्रा जा प्यार च रुकावट लाटरी नंबर पाओ 649 होवे जा लोटो मैक्स प्यार विच धोखा खा चुके प्रेमी प्रेमिका एक बार जरूर संपर्क करो मैं तुहाडा प्यार टुटण नहीं देवांगा। गुरु मस्तान जी 9876 57686।